वेट, आपकी कार अभी तक बोरिंग स्मेल देती है? ड्राई एयर, अजीब स्मेल और ड्राइविंग के दौरान कोई रिलैक्सिंग वाइब ही नहीं। इसीलिए ये मिनी कार डिफ्यूजर अभी वायरल जा रहा है। बस इसे यूएसबी से कनेक्ट करो, पानी और इसेंशियल ऑयल डालो और कार को लग्जरी स्पा बना दो। ऑनेस्टली, रात में इसकी मिस्ट और एलईडी लाइट्स बहुत सैटिस्फाइंग लगती हैं। ये परफेक्टली कप होल्डर में फिट हो जाता है और बिल्कुल साइलेंट काम करता है। लेट नाइट ड्राइव्स इसके साथ ज्यादा रिलैक्सिंग फील होती हैं। कार के अलावा इसे ऑफिस, बेडरूम या डेस्क सेटअप में भी यूज कर सकते हैं। फ्रेश स्मेल, कूल मिस्ट, एस्थेटिक लाइट्स, ये छोटा गैजेट सब कुछ दे देता है। एक बार यूज कर लिया, फिर कार पहले जैसी नहीं लगेगी। लिंक नीचे मौजूद है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। और अगर आप ये प्रोडक्ट लेना चाहते हैं तो हमें कमेंट भी कर सकते हैं या हमारी वेबसाइट www.trendpikz.com पर भी जा सकते हैं। If you want to buy any of these amazing trending products, just click the link in our description or visit the link in our social media bio. Shop smart, shop fast, only with Trend Pikz. And don't forget to follow Trend Pikz for more trending deals.